अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, एक नया डिज़ाइन और एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। डिज़ाइन देखिए, देखने में और बनाने में खूबसूरत और आसान। चलें हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि ये डिज़ाइन हमने कैसे बनाया है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और फेस मास्क बैंड मुकम्मल हो जाने के बाद इसका साइज़ कितना है, आइए देखते हैं। स्लिप नॉट, 4 चेन्स, 1 2 3 4, डबल ट्रिपल क्रोशिया पहली चेन से, दो फंदे गिराएंगे, 2 फिर 2 और फिर 2। इस तरह ये एक दायरा मुकम्मल हो गया। अब हमने यहाँ पर 7 सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। एक हो गया, 2 3 4 5 6 और ये 7। अब हमने इस तरफ भी 7 सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। 1 2 3 4 5 6 और ये 7। पहले स्टिच से क्रोशिया को हम दाखिल करते हुए स्लिप स्टिच की मदद से बंद करेंगे। अब मज़ीद यहाँ पर 4 चेन्स, डबल ट्रिपल क्रोशिया पहली चेन से गुजारेंगे, 2 फंदे गिरा के ये दायरा मुकम्मल करेंगे। अब हमने यहाँ पर 7 सिंगल क्रोशिया, 1 2 3 4 5 6 और ये 7। अब हमने ये डोर नीचे से लेकर आनी है और यहाँ पर भी हमने 7 सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। 1 2 3 4 5 6 और ये 7। पहले स्टिच से स्लिप स्टिच, 4 चेन्स, ये लाइन हमने इसी तरह मुकम्मल करनी है। ये लाइन हमने मुकम्मल कर ली। इसमें हमारे पास 9 दायरे हैं। अब हम यहाँ पर 15 चेन्स बनाएंगे, 1 2 3। ये हमने 15 चेन्स बना ली। अब हमने यहाँ से 1 2 3 तीसरी चेन के अंदर स्लिप स्टिच की मदद से इसे बंद करना है, इस तरह। अब मज़ीद हम यहाँ पर 1 2 3 चेन्स बनाएंगे। यहाँ पर निशानी रखकर 1 2 3 4 चेन्स और डबल ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे यहाँ पर, जहाँ पर हमने निशानी रखी थी। 2 फंदे गिराएंगे, फिर से हम वो दायरा बनाएंगे। ये देखिए, अब हमने इस तरफ 4 सिंगल क्रोशिया, 1 2 3 और ये 4। अब हमने क्या करना है, ये जो दायरा है इसके हमने 1 2 3 4 चौथे स्टिच के अंदर स्लिप स्टिच की मदद से इसे बंद करना है। अब ये जो हाफ दायरा रह गया है इसके अंदर 3 सिंगल क्रोशिया, 1
2 3। इस तरह से ये इसके साथ जुड़ जाएगा। अब इस तरफ 7 सिंगल क्रोशिया, 1 2 3 4 5 6 और ये 7। पहले स्टिच से स्लिप स्टिच बनाना है इस तरह, ये देखिए। फिर से 1 2 3 4 चेन्स, डबल ट्रिपल क्रोशिया, पहली चेन से 2 फंदे गिराने हैं। और अब हमने इस तरफ 4 सिंगल क्रोशिया, 1 2 3 और ये 4 के बाद अब हमने इसको इस दायरे के साथ जोड़ना है। 1 2 1 2 3 4। चौथे स्टिच के अंदर 1 2 3 4। चौथे स्टिच के अंदर से स्लिप स्टिच की मदद से इसे हमने जोड़ लेना है। और ये जो हाफ दायरा रह गया है इसके अंदर 3 सिंगल क्रोशिया, 1 2 और ये 3। इसको घुमा लीजिए। यहाँ पर 7 सिंगल क्रोशिया, 1 2 3 4 5 6 7 और स्लिप स्टिच की मदद से इसे हमने बंद कर लेना है। ये देखिए, ये इस तरह से बनेगा। अब हमने ये लाइन इसी तरह से मुकम्मल करनी है यहाँ तक। ये लाइन हमने मुकम्मल कर ली। अब हमने यहाँ पर 15 चेन्स बनानी है। पंद्रह चेन्स हमने बना ली। अब हमने यहाँ से 1 2 3 तीसरी चेन के अंदर स्लिप स्टिच की मदद से इसे बंद करना है। ये साइज अपने बटन के हिसाब से कम या ज्यादा आप कर सकते हैं। यहाँ पर फिर से 1 2 3 चेन, यहाँ पर 1 2 3 और यहाँ से जहाँ से हमने इसको दायरे को स्टार्ट किया है वहां से स्लिप स्टिच की मदद से इसे हम बंद कर लेंगे। ये देखिए, ये मुकम्मल हो गया। अब हम ये बटन यहाँ लगाएंगे। फेस मास्क बैंड बनकर मुकम्मल हो गया और बटन भी लग चुके। अब हम इसे करीब से देखते हैं ये डिज़ाइन हमें देखने में कैसे है। ये देखिए, ये डिज़ाइन देखने में इस तरह से है। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर कीजिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बहुत जल्द अपनी नई वीडियो के साथ फिर आऊँगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।